यह नौकर यहाँ साफ सफाई कर रहा होता है, तभी उसे यहाँ कुछ पैसे मिलते हैं और वह उन पैसों को बिना किसी को बताए अपनी जेब में डाल लेता है। कुछ देर बाद उसकी मालकिन आकर पैसे देखती है तो उसे पैसे नहीं मिलते, तो वह उस नौकर को बुलाकर पूछती है, लेकिन वो मना कर देता है और कहता है कि मुझे नहीं पता। थोड़ी देर बाद जब उस लड़की का हस्बैंड उससे पैसे मांगता है तो वह लड़की कहती है कि मैंने पैसे यहीं रखे थे, लेकिन पता नहीं कहां चले गए। आगे जो हुआ उसे जानने से पहले भोलेनाथ को मानने वाले लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर से लिख देना। फिर यह लड़का सीसीटीवी चेक करता है तो पता चलता है कि पैसे उसी नौकर ने चुराए थे। ये दोनों उसे बुलाते हैं और डांट कर नौकरी से निकाल देते हैं। क्या इन लोगों ने उस नौकर के साथ सही किया या गलत किया, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।